السلام علیکم، صبح بخیر اور خوش آمدید آپ سب کو. دعا اور امید یہی جہاں کہیں آپ زندگی مزے سکون اور خیریت کے ساتھ گزرے. دیکھ لیں سائم کتنا فٹ آج مایوں کے لیے تیار میرے ساتھ کھڑا ہے. آف کورس یہ دیکھیں یہی تو چیزیں لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں. وہ اس لیے فالو کرتے ہیں کہ آپ کی کیا پہنا کیا پہنا کیسے پہنا. جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ آپ کی آپ کا جو لباس ہے وہ آپ کی شخصیت کو ڈسکرائب کرتا ہے. نہیں نتاشا نہیں آئی ابھی تک یار. ہم نے وہ دلہا والوں کو بلانا ہے تو دلہن والے تو پورے ہوں پورے ہوں. بالکل نتاشا جو ہے نا آپ کو پتا ہے لڑکیاں ہمیشہ بہت دیر لگاتی ہیں تیار ہونے میں. میں نے تو سنا لڑکے بھی بہت دیر لگاتے ہیں. دیکھیں پھر آپ کے ساتھ کھڑا کون سب سے پہلے تو خیر نہیں لیکن چلے سائن. لیکن سائن باقی لڑکوں کو دیر لگتی ہے تیار ہونے میں. آج کل لڑکے بھی کیا کچھ میک اپ کچھ کاسمیٹکس کی چیزیں یوز کرتے ہیں. میک اپ کا تو پتا نہیں لیکن لڑکوں کے بال جو ہے نا وہ اگر میرے اگر بال ٹھیک نہ ہونا تو میں میرا دن نہیں اچھا گزرتا. سو آئی وانٹ ٹو میک شیور کہ میرے بال اچھے بنے ہو. بال اچھے نہ پورا ڈریس. میں اپنی جو ساری آڈینس ان کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. میں نے نا بہت ایک دن پورا لگا تھا مجھے گھومنے پھرنے میں. پیلے رنگ کا جوڑا ہونا چاہیے. پیلے رنگ کا جوڑا ہونا چاہیے ہوتا نا. ہم سب کا دل چاہتا ہے کہ اوکیزن کے لحاظ سے ہم اسی رنگ کا جو ہے نا وہ تھیم اٹھائیں اور اس میں سارا کچھ فٹ کریں. اچھا بہت گھوم گھوم کے ایک جگہ سے مجھے پیلا جوڑا پسند آیا. اب ہوا یہ کہ کل جب اس جوڑے کو پک کرنے کا ٹائم تھا تو کچھ ایسا اوپر نیچے سارا کچھ ہوا کہ سارا موڈ ہی آپ کا خراب ہو جاتا ہے. آپ کی ایک ذرا سی چیز ہو جائے نا ڈسٹرب تو آپ کا پورا موڈ خراب ہو جاتا ہے. آپ کا دل ہی نہیں کرتا. آپ کہتے ہیں لو اتنی میں نے سوچا تھا اتنی میں نے تیاری کی تھی وہ سب کچھ تو ہوا نہیں. لیکن یہ جو میں نے خوبصورت سا آؤٹ فٹ پہنا ہے باسط کا مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بھی ٹھیک لگ رہا ہے. بہت اچھا لگ رہا ہے. بہت خوبصورت اور آپ کا لگ بہت اچھا رہا. آپ نے کیری بہت اچھا کیا نا وہ جس نیکلیس. اچھا تھینک یو سو مچ. لیکن بعض اوقات اس لیے میں نے یہ بات اس لیے شیئر کی ہے کیونکہ میرا اپنا موڈ خراب تھا اور مجھے خود لگ رہا تھا کہ یار اب کیا ہوگا کیسے ہوگا اب میں کیا پہنوں گی جو پہنوں گی اس سے کیا مزہ آئے گا کیا مطلب اتنی تیاری کا کیا فائدہ ہوا اتنی محنت کا کیا فائدہ ہوا. لیکن بعض اوقات جو چیزیں وقتی طور پہ ہمیں خراب لگتی ہیں اگر ہم اس پہ اپنا موڈ خراب نہ کریں تو وہ زیادہ اچھی ہو جاتی ہیں وہ زیادہ اچھی چل جاتی ہیں. اور بعض اوقات وہ چیزیں جن کو ہم نے بڑا پلان کیا ہوتا ہے وہ اگر پلان آؤٹ ہو بھی جائیں تو اتنی اچھی شاید نہ. سو ایک یہ چھوٹی سی ٹپ. اور کیا حال ہے لڑکیوں سب بہت تیاری لگ رہی ہے ماشاء اللہ سے. لڑکی والوں میں سے پھر بھی پلہ بھاری ہے. آپ کے لڑکے والے تو آئے لڑکے والوں نے تو آنا ہے نا یار. انہوں نے تو مائیوں کا ہاں جوڑا لے کر آنا ہے. جی نتاشا آ گئی ہے. نتاشا کتنی پیاری لگ رہی ہے آج. السلام علیکم. السلام علیکم. گڈ مارننگ. تھینک یو سو مچ. زبردست. اور نتاشا ابھی ہم نے لڑکے والوں کو بلانا ہے. ہاں اور لڑکے والے جو ہیں بالکل تیار ہیں. انہوں نے مائیوں کا جوڑا تیار کیا ہے. کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں جو مائیوں میں. آپ کی تو شادی ہوئی ہوگی نا ہے نا. آپ بتائیے گا کہ شادی کی رسم میں جو مائیوں کی رسم ہوتی ہے اس میں کیا کیا چیزیں لے کر آتے ہیں جو اچھی لگتی ہیں. پھول ہوں گے اس کا پیلا جوڑا ہوگا چوڑیاں ہوں گی مہندی ہوگی یہ سب چیزیں اس میں شامل ہوں گی. یہ سب چیزیں شامل ہوں گی. اور اس کا فیل کیا ہوتا ہے جب یہ پیلا جوڑا یہ تھال آپ کے لیے زندگی میں پہلی بار کسی اور کی طرف سے آتا ہے. بہت خوشی محسوس ہوتی ہے اور عجیب سا ایک سکون سا ہوتا ہے کہ اب ہم نے اپنی ماں باپ کے گھر کو چھوڑ کے اپنے پیا کے گھر چلے جانا. سکون ہوتا ہے یہ سوچ کے آپ کو سکون ملا تھا کہ میں اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کے. اتنی ٹینشن میں تھی آپ یعنی کہ اپنے ماں باپ کے گھر میں پتا کیا ہوگا اتنی ریسٹرکشنز ہوں گی کہ آپ کہہ رہی ہوں گی کہ میں یہاں سے نکلوں اور اپنے گھر جاؤں اور اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزاروں. ہاں لیکن شادی اپنے پیا کے گھر جانے کی ایک اپنی خوشی تو ہوتی ہے. اس میں تو بات کی بہت خوشی ہوتی ہے. پیلا جوڑا پہن کے لڑکی پہ ایک عجیب سا روپ بھی آ جاتا ہے. نتاشا بغیر میک اپ کے بھی نا وہ ایک اس پہ ایک سندر سا ایک خوبصورت سا ایک فیل آ جاتی ہے. یلو کلر ہے ایسا کہ آپ عام بھی پہنو. بہت کم کم سب پہنتے ہیں. مطلب مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے بھی کوئی دو سال سے بالکل یلو کلر نہیں پہنا لیکن بہت پیارا لگتا ہے. اور دلہن کے اوپر تو ویسے ہی اللہ کی طرف سے نور آتا ہے. اور مائیوں کا جو دن ہوتا ہے وہ لڑکوں کے بغیر انکمپلیٹ ہوتا ہے. آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ صرف لڑکیوں کا ایونٹ ہوتا ہے. یہ سراسر پھولوں کے زیور پہنائے نہیں لڑکے جب ان کو بھی پیلا جوڑا پہنائے نہیں. دیکھیں لڑکوں کے ساتھ ہی رونق لگتی ہے. اچھا لڑکے آئیں گے آف کورس لڑکے آئیں گے شوگر لگائیں گے. اور کہتے ہیں جو لڑکوں میں انرجی ہوتی ہے وہ لڑکیوں میں تھوڑی سی انرجی کم ہوتی ہے. چلیں آج دیکھ لیتے ہیں لڑکے بھی ادھر ہی ہیں اور لڑکیاں بھی ادھر ہیں. ہاں نہیں میں نتاشا اور میں ہم تو ویسے ہی لیکن ہم نے بلانا ہے نا ابھی لڑکے والوں کو. بالکل میرا خیال ہے کہ ہم یہاں پہ باتیں کرنے کے ساتھ ساتھ نتاشا لیٹس ویلکم کیونکہ مجھے پتا چلا کہ دلہا والے رستے میں ہیں اور وہ چل پڑے ہیں اور بس پہنچنے ہی والے. تو ہم ان کو ویلکم کرنے کے لیے یہاں پہ تیار کھڑے. مزید لڑکے والوں کیا حال ہے آپ کا؟
ठीक है, ठीक ठाक, आप कैसे? बिल्कुल ठीक है, मगर वो नताशा अभी पूछ रही थी कि वो कहाँ है आपकी, क्या कहेंगे हम, आपकी आपकी सरदार और आपकी आपकी चुलबुली सरदार अभी एंट्री डालेंगी ना। अच्छा, वो स्पेशल एंट्री, वीआईपी एंट्री है ना, कैप्टन होते हैं वीवीआईपी एंट्री, वो लेट होते हैं। जी बिल्कुल, अभी थोड़ी देर में आएंगे जी, वो इंशाल्लाह अभी बस पहुंच जाएंगे। एंट्री भी बहुत अच्छी थी आप लोगों की। कैसे ना कि लड़के जो है वो किसी से कम ही, चाहे वो लड़के वालों में से हो या लड़की वालों में से आए, लड़कियां भी किसी से कम नहीं होती। भाई हमने तो कुछ भी नहीं लिखा, लेकिन लड़कों बड़े अच्छे धमाल डाल रहे हैं। लड़का इसमें वो डांडिया कर रहा था, उसका भी रिदम नहीं मिल रहा था जब उधर था। चले यार, तो यहीं से अंदाजा लगा लो क्या होने वाला। खुशी खुशी आप जिस तरह भी मनाए उसमें रिदम थोड़ी देखते हैं, वो तो खुशी का एक इजहार होता है। अच्छा, मैं आ रहे थे ना सब लोग, मैं कह रही थी छोटा सा बच्चा कौन आ रहा है। इसका फीडर की तरह फीडर। अच्छा, मेरा मैं जब आया था ना तो मेरे पास डांडिया नहीं थी, तो मैं इसलिए अब कर रहा हूँ। अच्छा वाह, मैं अब इसलिए एंजॉय कर रहा हूँ। मैं तुम्हें कल से कह रही हूँ तुम लेट हो बेटा। अच्छा आप लोग जरा बैठो, भी काफी लेट हो, काफी मिनट। इसहाक भाई के वालदैन भी यहाँ पर हमारे साथ। चले आपने मुझे बेटा का, मुझे ये पता चल गया मैं कितना यंग हूँ, है ना। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, स्क्रीन पे सब नजर आता है। वाह वाह वाह, अच्छा बैठो फिट इन, यहाँ पे भी बैठ जाओ, कोई बात नहीं। अच्छा आप जी आंटी, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम बेटा, क्या नाम है आपका भाई? थोड़ा सा इधर होंगे, हमीदा बीबी। हमीदा बीबी, हाँ जी। अच्छा अंकल आपके क्या नाम है? अमानत अली। अमानत अली जी। अच्छा तो आप क्या काम करते हैं? मैं खोतरी चलाता हूँ। अच्छा गधा गाड़ी चलाते हैं जी। और आंटी आप तो घर में होती हैं? हाँ जी बेटा मैं घर में। तो ये इसहाक भाई लोग कितने बहन भाई हैं? कौन आपके बेटे कितने हैं? सात जी, तीन बेटियाँ चार बेटे। तीन बेटियाँ चार बेटे जी। तो इसहाक का नंबर कौन सा है? दसो तैन नहीं पता जी। अच्छा जी, अच्छा है ना रेंट का नंबर दे, छोटे सब तो छोटे, सब तो छोटे। हाँ जी बिल्कुल। अच्छा तो बाकी सारे ने शादी कर दी? हाँ जी कर। अच्छा तो ये इसहाक भाई की अब यहाँ पे हो रही है। हाँ आयशा के साथ जी, जी, जी। तो ये रिश्ता इसहाक भाई ने खुद पसंद किया कि आपने किया? हाँ जी खुद पसंद किया है, नाले मेरे मामे का बेटा है, मेरी भांजी है। अच्छा आपकी भांजी है? हाँ जी। आप तो फिर बहुत खुश होंगे। हाँ जी बहुत, अपने अपने से आ रहा हो ना नताशा और रिश्ता लड़की खासतौर पे, तो अम्मा को बड़ी खुशी होती है। बहुत खुशी होती है, बहुत। तो फिर सारी बहुओं में सबसे ज्यादा लाडली महल यही रहेगी? हाँ जी बिल्कुल, छोटी जो है तो फिर नहीं होना। ठीक है। अच्छा तो अब आप लोग हमारे यहाँ पे मेहमान हैं, हाँ, आज मायूं की रस्म। बहुत शुक्रिया ताडा, बहुत बहुत शुक्रिया बेटा, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे लग रहे हो, बहुत। ये हम आपके लिए सारा कुछ कर रहे हैं, आपकी बहू के लिए जोड़ा और उसकी प्यारी कपड़े, ताकि वो जो आप लोगों ने करना था, मुझे पता है अंकल, मुझे पता चला है कि इसहाक भाई भी इसी तरह से, उनकी भी इसी तरह बहुत मजदूरी की, सख्त मजदूरी की, वो हाँ जी, जी, जी। गधा गाड़ी चलाते हैं वालिद भी और वो भी जी, जी, तो आमदनी जो है वो बेहद मुख्तसर है, बहुत कम है। हाँ जी। तो इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि ये सारे चाव और मान जो है वो आपके हम यहाँ पे ए प्लस के तवस्त से पूरे करें। बहुत मेहरबानी। अच्छा लेकिन अब ना बहू आपकी को लेकर आना है, और बहू को लाने से पहले मैं चाहूंगी कि आप भी जाए लड़के वालों के साथ, इनको भेजे नताशा, भेजते होते हैं कि नहीं? हाँ हम आपकी बहू की शादी में, आपके बेटे की शादी में हम लोग सब बहुत खुशी से शरीक हुए। हाँ जी बिल्कुल, और हम बहुत दिल से कल से खुशियां मना रहे हैं। और साइम और मैं, मेरा नाम नताशा है, मैं आपकी बहू की बहन बनी हूँ, और मैं और ये भाई बना, आयशा के भाई बने। बहुत मेहरबानी बेटा, बहुत बहुत मेहरबानी, मेरी खुशी तुम देखी है, मैं तक डांडिया कर रहा हूं। हां जी, और ये जो है ये इसहाक भाई का भाई, हां जी ये भाई बना है, और बाकी ये सब जो है ये बहने हैं। यहाँ तक इशारा किया इसे, ये दोनों भी बहने हैं, बिल्कुल यहाँ तक इशारा किया कि ये सब मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। तो आपके इधर ना कुछ नई आपकी फैमिली में एडिशन है? अच्छा चलो नताशा अब आप ब्रेक लो, क्योंकि हमने अब ब्रेक के बाद जब आना है तो आप लोग जाएंगे, ठीक है? और चूंकि जोड़ा तो आ गया है आयशा का, तो आयशा को ये जोड़ा पहना कर मैं चाहूंगी कि यहाँ पर लेकर आए हम, ताकि हम रस्में शुरू करें और सेलिब्रेशन जो है वो शुरू करें। तो ब्रेक मैं ले लूँ या आप ब्रेक लो? मैं ब्रेक ले लूँ, बता के जाओ ना व्यूअर्स को कि आप लेने जा रही हो आयशा को। हम जा रहे हैं एक छोटे से ब्रेक पे, और इस ब्रेक के दौरान मैं अपनी बहन के पास जाऊंगी और उसको ये जो ससुराल की तरफ से जोड़ा आया है ये पहना के अच्छा सा प्यारा सा तैयार करके यहाँ लेके आते हैं। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, प्लीज स्टे विद अस। सेलिब्रेट कर रहे हैं आयशा का, और आयशा को लेने गए हैं लड़की वाले। आपको इतनी देर कहाँ लगी? वैसे बहुत प्यारी लग रही हो। थैंक यू सो मच, थैंक यू। सामने आके दिखाओ ना थोड़ा सा पहना हुआ, सबको देख रही थी कि सबने क्या क्या पहना हुआ। मैंने कहा जितने लोगों ने रंग पहने
तो मैं क्यों ना पिंक और क्योंकि बासित का जोड़ा है हाँ. तो बासित की साड़ी है फिर मैंने कहा क्यों ना पिंक एंड ब्लैक के साथ कुछ कंट्रास्ट करूँ. हमेशा दिल होता है ना लोगों का मेहंदी में कुछ हटके हो तो मैंने पहले देखा स्क्रीन पे फिर वैसा जोड़ा था. किसने क्या क्या पहना वाह क्या इसीलिए देर से आई हूँ इसीलिए देर सबको बैठी हुई वहां पे देख रही थी कि अब किसने लिपस्टिक किस कलर की लगा ली है क्योंकि बाल कैसे बना. लाल देखे मैंने कहा लाल तो मेरी बहन ने लगा ली है फिर मैं क्या करूँ मैंने सिर्फ ग्लॉस लगाया मैंने कहा पिंक के साथ थोड़ा कंट्रास्ट. अरे वाह लेकिन सबसे अच्छी लग रही है मुझे फिजा की हाथ में ये चूड़ियां इतना रिफ्रेशिंग कलर है इतना खूबसूरत कलर है फिजा और बहुत ही अच्छी लग रही है. अच्छा हाँ बहुत खूबसूरत लग रही है. मंसूरा हाँ. मेरे घर पे वो सफाई के लिए आती होती थी पहले वो आजकल नहीं आती है तो वो उन्होंने इनकी बच्चियों ने मुझे ये चूड़ियाँ लेकर आई थी कल तो मैंने कहा वो कही थी आप हवा हवाई है तो आप रख लें मैंने कहा कल बड़ा हवा हवाई हिट हो गया हाँ. तो मैंने कहा फिर चूड़ियाँ दे दो मैं सुबह पहनूंगी तो मैं उसके प्यार में पहनूंगी. वाह क्या बात है. अच्छा फिजा लेकिन आपकी आपकी कौन हुई वो यार मेरी तो मतलब आयशा मैं तो दूल्हा वाली हूँ ना आयशा मेरी भाभी हो जाएगी. ठीक है तो भाभी वाले इधर हाँ हम लोग की भी भाभी सुन रहे हैं लड़की को लेकर आ रहे हैं आयशा को अब लेकर आ रहे हैं जो जोड़ा आप लोग लेकर आए हैं आयशा को ले आइए ताकि हम रस्में जो है अपनी शुरू करें. होती है कैसे होती है और क्यों होती है फिजा तो अब बताओ कि क्या होता है. भाई है मुझे लगता है क्योंकि आज आपने प्रॉप का भी इस्तेमाल किया है तो सबसे पहले यहाँ पर ये छाता है छोटा वाला छाता भाई सर पे छाया बना के अपनी बहन के सर पे हाथ से रखें एडजस्ट कर दो भाई इधर ही रहेंगे और डंडी पीछे कर दे और छाता जो है जरा आगे कर दे ऐसे पीछे इसको बिल्कुल पीछे कीजिए ऐसे यहाँ से कि इसको यूं करके यहाँ पे रखा जाएगा जी. इसका मतलब ये है कि भाई कह रहा है कि मेरा साया तुम्हारे सर पे हमेशा रहेगा. तुम हो या ना हो तुम यहाँ से चली जाओ हमारे घर रहो हाँ। या जहाँ भी रहो ससुराल में रहो मगर हमारा साया तुम्हारे पे रहेगा. मटकी आप मजे की बात है. अच्छा फिजा ने जो छतरी सिलेक्ट की वो हैवी हरे रंग की ना हाँ ग्रीन कलर इज वेरी सिंबॉलिक स्पिरिचुअल सा कलर है. अब ये नताशा बहन है तो ये मटका हाथ में देंगी. अच्छा नताशा मटका हाथ में देगी हाँ. साथ साथ अब इसमें जो है ना लड्डू डालेंगे हम जो भी मिठाई होगी क्योंकि आज की रस्में हमारी पीली रंग की होती है तो लड्डू भी पीला जाना उसकी बात तो फूल भी पीले एक एक करके ही थोड़ा थोड़ा मगर नहीं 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 ऐसे नहीं डालना नहीं है थोड़ा सा बाइट करवाने फिर मटके के अंदर जब रस्म होगी तो फिर वो रस्म जब होगी. और रस्म ये है कि जो उसने बाइट कर लिया जो झूठा कर दिया है उसको कोई और बाइट नहीं करेगा अभी वो लड्डू सीधा इसके अंदर जाएगा फिर दूसरी लड़की आएगी तो दूसरा लड्डू लेगी उसका भी बाइट होगा फिर वो लड्डू सीधा इस मटके के अंदर जाएगा. तीसरा करके 15-20 लड्डू हमें मिल जाएंगे. हाँ हाँ तू ले जाए घर ले जाए. कहते हैं जो सहेलियाँ होती है ना आपकी जो कजिन्स होती है जिनकी शादियाँ नहीं हुई थी दो तीन तरीके होते हैं. एक तो ये है कि जैसे ये पालकी से उठेगी यहाँ से तो फिर अगर नताशा बैठ गई या तुम बैठ गई या तुम पटाखा बैठ गई तो फौरन के फौरन एक गया एक और शादी. दूसरा ये होता है कि अगर ये लड्डू झूठा दुल्हन का किसी ने खाया अब ये बहुत सारे लड्डू इसीलिए रखे जाते हैं नहीं इसीलिए रखे जाते हैं कि जिस जिस लड़की को शादी की ख्वाहिश है दुआएं करनी है तो फौरन वो झूठा लड्डू ना उस मटके में से ले लो. अच्छा अगर लड़के ने खा लिया जैसे सोनू ने खा लिया अगर मैंने खा ली तो टूट जाएगी तो तुम्हें लड़का ही मिलेगा. इसीलिए लड़के से शादी करनी है इसीलिए मैंने ज्यादा क्लीन शेव ना करवाया. दूसरा ये किस लिए कहते हैं लड़की का जूता लड़की खाती है क्योंकि लड़की की दुआएं होती है लड़की की मंगे होती है इसलिए उसका जूता कुंवारी लड़कियाँ और लड़के का जूता कुछ भी खा लो कुछ भी कर लो लड़कियाँ ही मिलेंगी लड़की नहीं यार लड़का. जब हम लेके आ रहे थे उसकी तब भी ख्वाहिश थी मैं खा लूँ किसी तरीके से उसने पूरी कोशिश की पर उसकी हिम्मत नहीं होगी वो खा सके लड़की लड़का कैसे मिल जाएगा. आज हिम्मत करो ना तुम लोगों ने खानी है ना ये सारी मिठाइयाँ एक एक करके चुप चुप के. ये करना है की जब ये जूता हो जाएगा लड्डू इतने सारे तो जमा हो जाएंगे यहाँ पे सच सच लड़कियों से पूछना किस किस को शादी की ख्वाहिश है. अभी पूछ लेते हैं किस किस को है मेरे से या वैसे लड़की वो लड्डू खिलाता वो आप जब मटका हाथ में रखेंगी ना फिर आप पूछेंगी लड़की का और जिसको शौक होगा शादी का वो ही खाएगा और जो खाएगा तो आप उससे पूछें तुम्हें कैसा चाहिए मांगनी ये भी जरूरी है दुआ भी सबके सामने मांगनी है. चलो रस्में शुरू करें फिर आप उठाओ थाल कौन उठाएगा यार रस्में आप लोग शुरू करेंगे ना. अच्छा आप लेकर आए लड़के वाले रस्म करेंगे. अच्छा इस सारे उसमें हम मिस आउट ना करें
सास ससुर को आंटी आए अंकल तो नहीं अंकल का खैर है औरतों की रस्म होती है ये आप आ जाए यहाँ पे तो सबसे पहले सास जो है चले ये सास है सास जी तो सिर्फ मेहंदी लगा रही है अभी मेहंदी तो कल लगाएंगे ना आज तो हम उपटन माई नहीं करेंगे अच्छा ये भी उपटन मैं तो क्या जी उपटन हाथ में लगा दी उसके बोलते थोड़ा सा ज्यादा लगा के फिर उसमें दुपट्टा डाला है यहाँ पे ठीक है अच्छा वैसे उपटन का फायदा क्या होता है इसका मतलब आज से लड़की के पूरे मसाज और सारी कलर्स और फिर ये जब उपटन लगाते हैं तो लड़की वाकई जब जैसे नहीं कहते कि बिल्कुल तैयार करके हमने उसको ससुराल भेजा है तो फिर ये उपटन का निखार ठीक है अच्छा आंटी ने लगा दिया तो उन्होंने कोई मिठाई मिठाई नहीं खिला दी मिठाई की आंटी ने खिला सकती ये वाली रस्म एक वाली लड़कियों के लिए अच्छा एक वाली लड़कियों ने खिलाना चले और आंटी ने सिर्फ उपटन लगाना था उपटन लगाना है फूल डालने हाथ में फूल डालने के फूल डालेंगी ठीक है बहुत सारी आंटी दुआ भी तो देना उसे कोई सर पे हाथ रख के दुआ तो दे हम भी सास की दुआ सुने ऊंची आवाज में आंटी आमीन आमीन सदा सुहागन रहे चूड़ी कहते हैं लड़की का हाथ कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए शादी के बाद हाथ में दो चूड़ी क्यों ना डाले कलाई में मगर डालनी चाहिए सुहागन चूड़ी वाला एडिशनल है असल में वो कहना ही चाह रहे थे कि लड़की का हाथ कभी खाली नहीं रखना चाहिए कि थोड़ा बहुत जो है वो देना चाहिए अब उसको चेंज कर दिए लड़की का हाथ खाली नहीं रखना चाहिए चूड़ियाँ डाल दो उसमें लड़की का हाथ खाली ना रखो दूल्हा शुरू होता है तो खत्म हो जाता है अच्छा चले आंटी आज बहुत मेहरबानी शुक्रिया अल्लाह ताला इनको खुशियाँ दे आप बैठिए लगाइए जूपन लगाइए फूल दीजिए चले लड्डू खिलाइए एक उंगली से अच्छा ये सब जो है आज एक हमारी लड़की है नताशा आप भी इसी फेरिस में शामिल हो जाओ लड़की वाले जो है ना अपना वो आ जाओ इधर इधर लेकिन मैं अभी करना नहीं चाह रही ना तो मैं इसलिए बैठ गई हूँ अच्छा लड़की बैठी फूल रखिए साइड पे अब आप लड्डू खिलाए थोड़ा सा बाकी नहीं फिर रखिए इतनी स्टोरी मैंने सुनी दुआ भी मांगनी है अब सामने देखे दुआ करें कितनी फिक्र है भाई को कितनी फिक्र है भाई तो करा अब दुआ बेटा फातिया नहीं करनी थी अब आप दुआ किया देखिए आप सामने अपने पे इशारा किया दुआ मांगा ये सामने देखे दुआ अच्छा अब आप आंखें खोले इधर देखिए आप सामने तो खड़ा होगा आपकी शादी से होने वाली है पीछे हो जा ठहर जाओ स्टूल पे खड़ा जाओ मैं करती हूं अभी घर फोन ठहर जाओ अच्छा जी मुझे वैसे ना वेस्टर्न ये कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगता है वेडिंग रिंग का नताशा वहाँ पे आप मर्द तो यहाँ पे भी है लेकिन यहाँ के मर्द बड़े सियाने होते हैं पहनते नहीं शादी नहीं होती वहाँ पे आपको कम से कम रिंग देके फौरन पता चल जाता है शादी शादीशुदा है दुआ भी देके जाए ना देके जाओ ना मांग ली दे भी दो सदा सुहागन इतनी खुशियाँ मिले की कभी अपने पेरेंट्स की भी याद ना कि उनके घर में थी वाह अपने लिए क्या लड्डू खाते हुए बताना है इसके बाद ये मटका आएगा ना अभी बीच में ये लड्डू खाएंगी और बताएंगी कैसा जाइए लड़का कब लड्डू वाले भी नहीं लड्डू बस अभी खिला दिया ना जब निकाल वो कह रही है एंड पे खाएंगे मटका जिसको चाहिए वो एंड पे निकालेगा पकड़ी जाएंगी अपने अपने बंदों के नाम बताएंगे वो कह रही है एंड पे अच्छा मेरा कोई ना बताए अच्छा नहीं वो लड़कियों की बात हो रही है वैसे भी क्यों अभी अम्मी से बात की थी क्या अभी मेरे पेपर नहीं हुए अच्छा जी चलो रस्म में सब लोग इस तरह से दुआओं के फूल फिजा ने बताए हैं उपकरण लगा रहे हैं और उसके साथ साथ हम सब अपना लड्डू इसमें जमा कर रहे हैं लड्डू अब निकालेंगे और जब हम लड्डू निकालेंगे तो लड़कियों की क्या विश है वो सुनेंगे देखेंगे सेलिब्रेट भी करेंगे एक ब्रेक के बाद वही सारी बहुत प्यारी लग रही है लेकिन मैं चाहूंगी कि पहले अपने अपने डिजाइनर्स का जरा आके बताएं कौन किसने क्या क्या पहना हुआ है यहाँ से निम्रा ने तो फिलहाल अपना ही जोड़ा पहना हुआ है ना सो आप आओ ये किसका है ड्रेस सो नहनी माइक दे दे मुझे किसी आपके पास है निम्रा ओके
क्या नाम है? शेरी हसन का मैंने आज ड्रेस पहना। शेरी हसन का ड्रेस पहना हुआ, अच्छा लग रहा है। येलो कलर एक थोड़ा ट्रेडिशनल उसके साथ ब्लेंड के साथ है ना नताशा? ग्रीन एंड मस्टर्ड, बहुत प्यारा कलर कॉम्बिनेशन, बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। थैंक यू सो मच। अच्छा, और आपने? इकरा ने भी शेरी हसन पहना हुआ है। और इकरा का सिंपल वो बहुत सारी लड़कियों के लिए जिन्होंने माइयों पे जरा फ्लोई रहना होता है, हाँ, हल्ला गुल्ला करना होता है, ब्यूटीफुल। अच्छा, और फिजा ने तो बताया तो बासित सिप्रा, बासित सिप्रा। नताशा इतनी प्यारी लग रही है माशाल्लाह से, जो ड्रेस पहनती है वो लगता है ये वाला ज्यादा अच्छा लग रहा है, ये वाला ज्यादा अच्छा लग रहा है, लेकिन आज भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो ये किसका है? ये इरम खान का ड्रेस पहना हुआ मैंने, बहुत प्यारा लग रहा है। और इरम के लिए भी मैं यही कहना चाहूंगी, मैं इस प्लेटफॉर्म से लाइव शो के थ्रू एक पैगाम देना चाहती हूँ कि थैंक यू सो मच इरम। मैं क्योंकि ज्यादा कराची में होती हूँ तो लाहौर के डिजाइनर्स को बहुत कम पहना है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कल बासित का ड्रेस पहन के भी और आज इरम का ड्रेस पहन के भी, मुझे लग रहा है कि बहुत हसीन है। थैंक यू सो मच, सो वेरी मच, थैंक यू। बिल्कुल, इरम के कट्स बड़े मजे के होते हैं। अच्छा, आ जाओ ना, अब आप लोग भी आओ। हेलो, किसकी शादी में आई हुई हो? हाँ, बिजी। उसे यकीन ही नहीं है मैं शादी पे। हाँ, उसे यकीन ही नहीं है। नहीं, वो इशारे किसको कर रही हो पहले ये बताओ, वो दोस्त कौन है यहाँ पे? एक मिनट, पहले ये दोस्त कहाँ गई थी मुझे बताओ, दोस्त एंड टाइम पे कहाँ गायब होगी थी? कोई दोस्त है जो एंड टाइम पे दगा दे? अच्छा अच्छा अच्छा, वेरी गुड। अच्छा, ड्रेस किसका पहना हुआ? शेरी हसन। शेरी हसन, शेरी का ये ड्रेस भी प्यारा है, बहुत प्यारा है, हाँ। बहुत प्यारा है, येलो कलर का गाउन है, ग्रीन कॉम्बो, गुड। ये भी अगेन अच्छा लग रहा है, शॉकिंग पिंक कलर जो है मायूं और मेहंदी की रस्म के लिए बड़ा जबरदस्त लग रहा है। सो ये किसका है? किसका? इरम खान का। इरम खान का, ब्यूटीफुल कलर, बहुत एकदम से एकदम से आई कैच करने वाला और एकदम से, लेकिन इसके साथ कंफर्ट लेवल भी बहुत है, जी, बहुत ज्यादा। सिर्फ शर्ट हैवी है, नीचे आपको बिल्कुल लाइट और वजन फील ही नहीं हो रहा, बिल्कुल सही। और मुझे लग रहा है ये शेरी हसन का है है ना, क्योंकि शेरी के इस तरह की तरह कट्स हैं, बिल्कुल। तो शेरी का रोज पिंक कलर ये भी बहुत खूबसूरत लग रहा है, जबरदस्त। हाँ, वो रोज पिंक बहुत कम इस तरह के कलर जो है नजर आते हैं। अच्छा, ये ड्रेस किसका? ये समर इरफान। समर इरफान, अच्छा इसमें क्या है नीचे? वो गोट वाला शरारा और ऊपर ये येलो कलर की वो है, गुड, थैंक यू। लड़कों ने क्या पहना हुआ है? साइम के साथ है, मैंने नहीं उससे पूछना, ये चली गई थी बीच में से, मैं इससे नाराज हूँ। नहीं नहीं, इससे नहीं, दोस्तों से नाराज, वो अरेंजमेंट करने गई थी, बिल्कुल जो अच्छा शादी है तो वो कुछ था, वो दोस्ती शुरू हो गई साइम, शुरू हो गई तुम्हारी दोस्ती। शादियाँ बेहतरीन अपॉर्चुनिटी भी तो होती है ना लड़ाई की, हम वो फड्डे छेड़ते हैं जो फड्डे, और बहुत सारे लोग तो शादी भी आते ही लड़ने के लिए है। नताशा एंड बहुत अच्छी जी, फिजा बहुत सारी फूफियाँ, बहुत सारी चाचा खालाएं, वो उधार लेकर आती है शादी पे के लड़ाई करके जाने। ये क्या वजह है? और खाने के बाद कहेंगे बिल्कुल खाना, एक बड़ा मशहूर डायलॉग है, हमसे नहीं पूछा, बड़ा मशहूर उनका एक डायलॉग होता है, आके पूछती है खाना वाना खाने के बाद एंड पे, जो घर के बड़े होते हैं, खाना कितों बनवाया सी, बिल्कुल चंगा नहीं सी, बिल्कुल चंगा किसने कम नहीं, खाल गाड़ी पे रखवा देना। अच्छा, भी जहाँ तक सिर्फ मजाज साहब लड़कियों की बात है, लड़कों की भी ड्रेसिंग बहुत जरूरी होती है, लड़के भी प्रॉपर डिजाइनर्स के पास जाते हैं। आज मैंने एहसन हुसैन का ही कुर्ता पहना हुआ और वाकई में फरा आपने शो से पहले भी तारीफ की थी कि बिल्कुल मैं मायूं का सेट होके आया हूँ, इसलिए बिकॉज मेरे जितने भाई लोग हैं जो सब शो देख रहे हैं उनको पता होना चाहिए कि जो मौका है उसके हिसाब से कलर का जो है वो सिलेक्शन वो साइन पे तो खत्म है। हाँ, कल मेरी अम्मा भी कह रही थी वो मुंडा बड़ा सोना है, क्या बात है। अच्छा सामिया, किसका ड्रेस पहना हुआ? मैंने अपना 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 जाति पहना हुआ है। अच्छा वाह, लेकिन अलादीन, अलादीन की जो हीरोइन, अलादीन की हीरोइन का क्या नाम था, वो जो जादू के चिराग वाला अलादीन था, उसकी एक लैला थी ना, ऊपर नकाब लगा दो सिर्फ, लैला का ड्रेस लैला टुडे। अच्छा, लैला की बात हो रही है, मजनू को भी तो बुलाए ना, उनसे पूछो। वो वाली लैला मजनू की बात नहीं हो रही है, वो वाली बात है जिसमें एनाकोला जीन भी था, जोड़ी भी थी, नाता जोड़ी भी। तो आप बजाज साहब को क्या कहना चाह रही हैं? बजाज इधर आए। अच्छा, बजाज वैसे पीछे बैठे हुए हैं, ड्रेस के मामले पे फटाफट। मैंने बताना था
کہ یہ بڑا اچھا سا ڈریس ہے ہمایوں اور رنبیر کا اور آج میں نے وہ ویئر کیا ہے جو کہ مجھے بہت اچھا کمفرٹیبل لگ رہا ہے. تھینک یو ہمایوں. اچھا فرح سب کی تعریفیں کر رہی ہیں, یہ اچھی لگ رہی ہے, وہ اچھی لگ رہی ہے, میری تو خیر روز ہی تعریف ہو رہی ہے. تھینک یو سو مچ فرح, آپ کتنی پیاری نور لگ رہی ہیں. میرے خیال سے یہ ارم نہیں, یہ باسط سپرا کا ہے اور اس کی کہانی بھی ہے, میں سناتی ہوں, نتاشا بھی سناتی ہوں. اتنا زبردست ہوئی ہے, یہ دیکھو مجھے اس میں بہت کوئی وزن فیل نہیں ہو رہا, بہت لائٹ. ہاں نتاشا رات کو 10:30 بجے یہ ڈسکور ہوا کہ جس ڈیزائنر نے جوڑا دینا تھا وہ بھاگ گئی ہے. ہاں شی بیک ڈاؤٹ جو ہم لوگوں کے ساتھ اکثر ہوتا ہے نا, کہ وہ تو وہاں چلا گیا, تو وہ تو وہاں سے نہیں آیا, تو وہ تو یہ ہو گیا, تو وہ تو ہو گیا. اب آپ کیا کریں رات کو 11 بجے. پھر باسط بیچارے کو فون کیا, باسط یار پلیز کم اپ وتھ سم تھنگ, تو پھر مجھے جوڑا رات کو اور 2:30 بجے, رات کو 2:30 بجے. تھینک یو ویری مچ باسط. مطلب ایک تو جوڑا بہت خوبصورت اور 2:30 بجے تک اس چیز کو مینیج کر کے وہ سارا کچھ کرنے کے لیے بھی بہت شکریہ. اور شو کے آغاز میں آپ نے ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ اگر کسی وجہ سے بھی آپ کا موڈ خراب ہو جائے چھوٹی باتوں سے, موڈ خراب نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ان کو جو اسپونٹینیس ڈریس ملا ہے وہ کتنا اچھا لگا, وہ واقعی میں اچھا لگا. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اچھا چلو اب میرا خیال ہے کہ نمرا نے گانا سنانا ہے ہمیں. نمرا آج آپ چھپی بیٹھی ہیں, اپنے ڈمپلز دکھائیں آ کے یہاں پہ. چلو بریک لے رہے ہیں یہاں پہ, اچھا بریک کے بعد وہ واپس آئیں گے تو پھر ہم آگے چلیں گے. نہیں میں بتا رہا ہے کہ وہ لڈو کو آپ بھول لیں, سب کے من میں جو لڈو وہ گانے والے گانے کے بعد اللہ گلا کرنے کے بعد نہیں, مجھے لگا شاید پھر کھائیں گے. نملا کو لڈو بول رہا ہوں, نہیں نہیں کہہ رہے, سب کے من میں جو لڈو پھوٹ رہے ہیں. نہیں سننا ہی آپ کا چاہ رہا ہے. ارے نہیں بھائی کو چاہیے یہاں پہ بیٹھ کے سنے. اس نے خاص طور پہ ریمائنڈر ہی اس لیے دیا کہ میں مجھے پتا چلے نملا کیا کہتی ہے. نہیں نہیں بات سنو, شو جو ہے کس کس نے چھپ چھپ کے کھایا, نہیں شو جو ہے نہیں شو جو ہے وہ آٹو پہ لگاؤ اور ادھر آگے بیٹھ جاؤ. بھائی بریک سے پہلے میں ایک تھوڑی سی بات کر دوں, ہم لوگ یہ نعیم بھائی کا ذکر کرتے ہیں, اشفاق علی کا کرتے ہیں, ہم سب لوگ ایک بہت ہی کلوز فیملی کی طرح ہیں اور بہت پرانا تعلق ہے. اور بڑا کے شو کو لے کے چل رہے ہیں نعیم اور اشفاق. اچھا فضا اب آپ بہن بنی ہوئی ہو, مگر سمجھو تھوڑی دیر کے لیے کہ پھپھو ہو. اچھا ٹھیک ہے نا, تو بریک لینی, پھپھو بعد میں بننا ہے بریک کے بعد, ابھی بہن لے کے بس سمجھ کے بریک لو. جو بہن پھپھو کا ایک ٹپیکل رول ہوتا ہے مہندی ہے رچنے والی, دعائیں دے رہی ہے. ٹھیک ہے, اور کیا اس میں, اور کیا چیز امپورٹنٹ ہوتی ہے اس میں؟ ہم لوگ نا یہ جو نظر کی چیز ہوتی ہے وہ بھی بڑا فوکس رکھتے ہیں ہم, ہمیں لگتا ہے سوری میرا سانس صرف بھولا ہوا ہے, مگر یہ ذرا اس کو تھال کو پاس کر نہیں ہوتا. ہاں کیونکہ ابھی چنو رہے چنائی کر کے فوراً ہی رکھیں. ہاں بہت سانس. جی آپ کی اجازت ہو تو یہ باقی کے گہنے ہم لڑکیوں میں مطلب یہ جی جی پلیز کیا ہے, یو کین ڈو. کیا کہتے ہیں یار, گجرے ذہن سے نکل گیا. گجروں کے نمرہ کے گانا ہوتا ہے, تو گجروں کے گانا ہے ذہن میں سے. نانگری کی بھات نہ موتیوں کے ہاتھ نہ کوئی کیا سنگار, پھر بھی وہی گا رہے ہیں. دیکھیے کراری دار پھپھو بنائی ہے یار, کتنی سندر ہو, کتنی پیاری پھپھو. ہاں مار دیجیے, میں ماروں. اچھا واقعی میں کہتے ہیں کہ انڈے کی جو نظر اتارتے ہیں لوگ وہ بڑی زبردست نظر ہوتی ہے, میری والدہ بھی یہ کہتی ہے. اب یہ نظر اتار, ٹھیک ہے, یہ کالا دھاگا آپ باندھ لیجیے, نظر جو تم نے اتارنی ہے نا, ساتھ ساتھ میں بتاتی ہوں. پپھو کا کام بھی میں کر رہی ہوں. دائنے ہاتھ پہ, یہ دائنے ہاتھ پہ باندھنا ہوتا ہے کالا دھاگا, لڑکی کو سیدھے ہاتھ پہ اور لڑکے کو باندھ. اچھا یار, ویسے پتن بھی سیدھے ہاتھ پہ لگاتے ہیں, مہندی بھی سیدھے ہاتھ پہ لگتے ہیں لڑکی کے اور لڑکے کے. گانا بھی تو ایک باندھا جاتا ہے نا. ہاں جی, اس کے بعد نیک ہوتا ہے, لیکن وہ تو لڑکے سے نیک ملتا ہے, یہ تو کریں گے. اچھا یہ کالی مرچ ہے, 7 دانے یا 12 دانے یا اس طرح مٹھی میں, چپکی میں جتنے آ جائیں اس کو لے کے 7 مرتبہ. اچھا 7 مرتبہ یہ بھی بات نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے. اچھا یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو لوگوں کو نہیں پتا, پانی کا صدقہ. پانی کی نظر ہوتی ہے, اس کا مطلب اس طرح سے آپ نظر نکل جائے گی. ہاں
उसके कपड़ों बस मुट्ठी में लगे। अच्छा मुट्ठी में रुकी ना जाए, साथ मट्टावा निकाल के खड़े होते हैं ना उनको फेंकते हैं। अच्छा जाइए ना खड़े हो जाइए। अच्छा सात दफा ऐसे करके फिर क्या करना, पानी पीछे फेंक देना ठीक है, और वो साथ साथ दुआएं करते रहने और चार कुल पढ़ते रहना। अच्छा अच्छा प्याज जो है, प्याज नहीं, प्याज का छिलका सबसे बड़ी नजर होती है। प्याज के छिलके को आप हम ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं, घर में छोटे छोटे बच्चे होते हैं, दूध नहीं पी रहे होते हैं, या लड़की का काजल फैल गया, नज़र लग गई है, अजीब सी लग रही है, स्किन फ्रेश नहीं हो रही, दाने निकल रहे हैं, चेहरे पे नहुसत सी आई हुई है और रौनक नहीं है, या चोटें लग रही हैं, घर में कोई भी बीमार बुखार, कोई भी चीज़ बीमार, और ख़ास तौर पर इस तरह की रस्मों पर ये छुप छुपा के की जाती है, मगर आप लोग अपने ही हैं इसलिए आपको दिखा भी रहे हैं सिखा भी रहे हैं। ये नज़र सबसे इफेक्टिव है, वो लाल मिर्चे वर्चे जो डलाते हैं वो कुछ भी नहीं है, प्याज का छिलका इज़ द बेस्ट। प्याज के छिलके को ऐसे हाथ में मैं नजर उतरवाने के लिए आज आया तुम्हारे घर आ रही है जी, और इसको चूल्हे में जला दीजिए, आग में चूल्हे साथ देखिए पूछेंगे खैरियत है, मुझे लगता है पूरा हो गया, लटके भूल गई है जी, नजर पूरी हो गई, बच्ची की उतर गई नजर। अच्छा वैसे ये ना ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है, हाँ। और अक्सर हम सुनते भी, अल्लाह माफ करे, मतलब खुशी के मौके पर अक्सर हादसा भी, इसे अगर शादी हाँ। पे दूल्हा भाई अगर जा रहे हो गाड़ी लेके तो जरा केयरफुली गाड़ी चलाए, बिल्कुल जितना अमल जितनी चीजें की गई है ना इसके बाद जो होता है ना सांप वो इंसान बन जाता है। ये वो बेचारा आगे से बड़ी इम्पोर्टेंट की है, क्योंकि दूल्हे को सबसे ज्यादा टॉर्चर मिल रहा होता है, उसको फोन कर करके यार वो नहीं हुआ, वहाँ की लाइटें नहीं लगी, ये नहीं, भाई दूल्हे को थोड़ा सुकून देने दो, उसके दोस्त यार सारे किस लिए होते हैं, सारे फ्रेंड्स, उसके कजिन, उसके घर वाले, बाकी भाई अहबाब वो काम करें, दूल्हे को पागल तुम नहाए नहीं हो, तुम अभी तक नहाए नहीं हो, नहाने पे तो एंड में बिल्कुल ही मार दिया जाता ना दूल्हा को, मैं नहा नहीं हुई है, और जबकि दूल्हा 5 मिनट में नहाता हूँ। अच्छा फरा ये फूफो का यही काम है, ये फूफो का यही काम है, बस जी बैठा है पिज्जा पिज्जा पहन लो हमारे पास जी, आप भी पहन लो, सारे बंगाली आलम आमिल और लड्डू वाले ने इनको ब्रांड एंबेसडर लग गया। अच्छा और मजे की बात, कुछ लोग तो कहते हैं ना, कुछ लोग तो कहते हैं ना दूल्हे की ना शेव बड़ी रहनी चाहिए क्लीन, मगर कुछ दूल्हे कहते हैं मैं प्यारा प्यारा लगूंगी, शेव वेव कर लूंगा जरा तो अच्छा लगूंगा, वो जनाब आखिरी वक्त तक जिस दूल्हे ने प्लान किया होता है कि मैं शेव करनी है, आखिरी वक्त तक सब कुछ हो जाता है, उसकी शेव रह जाती है। मेहंदी पे तो बेड और उसे रेजर भी हर कोई नहीं रखता, हर एक को फैशन नहीं, हर कोई हाँ आप तो फैशन में रख ली, हर कोई बालों के लिए है लेकिन बाल पीछे ओके ठीक है, तो हम और मेरा ख्याल है कि ये हार क्या लड़के की वालदा को भी साथ पहनाना होता है, क्योंकि दो हार है, फिर आप जाए ना आप बहन है तो वो उनकी अपनी भाई की अम्मा भी आई हुई है, अब्बा भी आए हुए हैं, तो उनको तो पहनाए, आंटी आपको भी पहनाना चाहिए ना, आंटी को पहनाना, आपकी दरबार से आंटी आपको बहुत बहुत मुबारक हो, बेटे की शादी बहुत मुबारक हो, ठीक है अच्छा आंटी आंटी को थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अच्छा अंकल हमारे पास है आयशा के वालिद है ना, इससे पहले कि मैं अंकल से बात करूं, इनके लिए मैं हार बना लेती हूँ, हाँ हार बना ले जल्दी से, बना लिया, इससे पहले कि मैं अंकल से बात करूं हम एक दफा आपको लेके चलेंगे आयशा के गांव में, अंकल के घर में, जस्ट सिर्फ एक नजर डाल लीजिए कि हम जो शादी करवा रहे हैं आयशा की, इसकी वजह क्या है, आपको शायद कैमरे पे देख कर कुछ बातों की समझ आ जाए, दूर है जी। और कितनी है एक दिन की? कुछ भी नहीं, सारा 2-3 आदमी, आयशा भी मेरे साथ काम करती है, आयशा भट्टे पे मजदूरी करती हाँ, है ये भी मेरे काम, घर में भी सारे काम करती है और भट्टे पे भी काम करती है जी। तो आपका बेटा हुआ? हाँ बेटा तो छोटे छोटे हैं बच्चे, बेटा अच्छा बेटे 5 बच्चे हैं, छोटे छोटे हैं, 5 बेटे हैं जी जो सब छोटे हैं, हाँ जी। और बेटियाँ कितनी है? माशाल्लाह 6 बेटियाँ जी जो बड़ी हैं और 5 बेटे हैं जो छोटे हैं जी। अंकल शादी एक ही की है? हाँ जी एक ही शादी है, ठीक है। अच्छा तो आयशा का नंबर कितना है? ये 4th नंबर है जी, ये 4th नंबर है जी। अच्छा तो मुश्किल थी शादी करना आयशा की? बहुत मुश्किल जी, मैंने पहले 3 शादियां की थी और वो भट्टे वाले से कर्जा लेकर की थी, और वो कर्जा बहुत हो गया, अभी फिर वो नहीं दे रहे थे, वो आगे 3 लाख रुपया था मेरे पास, तो इसलिए बोला रहे कर्जा नहीं देंगे, फिर इन्होंने माशाल्लाह हमारा साथ दिया, अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक इन्हें तंदुरुस्ती दे,
آمین. سو اللہ کرے کہ یہ معاملہ نہ ہو. سائم اس سے پہلے کہ میں اور کچھ بہت ساری باتیں کروں, نتاشا آؤ, لیٹس سیلیبریٹ مائیوں اس خوشی کے موقع کو اور جو ہے وہ بہن, بہن یہ بھی آپ کی ایک بیٹا سمجھ لیں, بیٹی سمجھ لیں. نتاشا بہن ہے, میں اسے پہلے ہار پہنانا چاہوں گا انکل کو, آنٹی کو. بالکل, اور میں ایک ہار آنٹی کو پہناؤں گا. ہاں نہیں, انکل کو پہنا دو, آپ سسٹر کو پہنا دو, ان کو پہنا. یہ انکل عائشہ کے والد, یہ عائشہ کی ساس, ٹھیک ہے, اور وہ عائشہ کے سسر کو سائم نے پہنا دیا ہے. سو بہت زبردست, تھینک یو سو مچ. سو لیٹس سیلیبریٹ, تھوڑا سا ہم خوشی مناتے ہیں اس کی. اللہ تعالیٰ نے جو ایک خوبصورت سا رشتہ یہاں پہ بنایا ہے, اس کو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اسے قائم رکھے اور اس کے نتیجے میں بہت ساری خوشیاں دونوں گھرانوں. سائم پہ نا شاہ رخ کا گانا کوئی چلا, دیکھا بنیں گے کیا. آئیے نتاشا, آنا پھر سے پڑے گا آپ کو, تکلیف دوبارہ کرنی پڑے گی. سے تھا تجھے دیکھا تو یہ جانا, وہ جو میرے ایک پہلا فلم کا گانا تھا وہ لگا دیں. یہ میرے لیے بڑی اچھی فلم نکال سکتے ہیں کیونکہ یہ میرا بیسٹ فرینڈ ہے. یہ وہ لڈو ہے جو انہوں نے کھا لیا ہوگا, بلّہ کرے پچھتا نہ رہی. نہیں, وہ جو جنہوں نے لڈو کھانا ہے وہ دیکھے تین پیچھے بیٹھی ہیں یہ پیلے ڈریس میں, ٹھیک ہے, بلائے نا. اور وہ بالکل آپ نتاشا سمجھ رہے, وہ سمجھ رہے کہ یہ بھی نہیں چاہ رہی. کتنا آپ ٹرانس میں چلی گئی, میں سوچ رہی تھی کہ وہ مجھے کھلا کے چھوڑے گی. یہ کوئی کنواری لڑکی ہے یہاں, بہت کنواری. سب سے پہلے ہاتھ کھڑا کیے, اس سے پوچھیں آئی بیٹ اس کی بہت زیادہ خواہش ہے اس کی شادی ہو جائے. یہ سب کچھ سچ بتا دیں لائف. دیکھو اگر کسی سے پیار ہے تو کھل کے بتا دو. نہیں نہیں, مجھے کسی سے پیار نہیں. مائک مائک دینے دو ہمیں, آپ کو مائک دیجیے گا. ہاں کہ کیوں نہیں اسے پیار, اسے اپنے اما سے پیار ہے, ابا سے پیار ہے, مجھے اپنے پیرنٹس سے پیار ہے. میں وہی شادی کروں گی جہاں میرے پیرنٹس آئے ہیں. صحیح, امی ابو کو بتا دو جلدی سے کیسا لڑکا چاہیے, کیا کوالٹی چاہیے, سب بتا دو. لمبا چاہیے, نہیں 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 ایجوکیٹڈ ہونے چاہیے. کتنا پڑھا ہو ایجوکیٹڈ میں, کیا اتنا بھی زیادہ نہیں. کتنا بی اے چلے گا؟ چلے گا, بی اے چلے گا, چلے گا. اچھا بی اے کو آپ ایجوکیٹڈ کہتی ہیں؟ بی اے سے تو ایجوکیشن شروع ہوتی ہے, بس نہیں ہے. شادی کے بعد آپ سے کھانے وانے پکوائے ایسا کوئی چاہیے جو ہم لوگ کچن میں رکھے, ایسا کوئی چاہیے؟ نہیں نہیں, ایسا بھی نہیں چاہیے. کپڑے کی شاپنگ شاپنگ کراتا خوش رکھے بڑا. جی جی, شاپنگ بہت, شاپنگ بہت صحیح ہے. کیا کیا چاہیے شاپنگ میں, کیا کیا چاہیے؟ پیسے کتنے کماتا ہو؟ ہاں اصل بات, اپنا گھر ہو, اپنا گھر ہو, پیسے اتنے کماتا ہو کہ مجھے افورڈ کر لے. آپ کتنی مہنگی ہیں, آپ کتنی مہنگی ہیں, کتنی ایکسپینسو ہیں آپ کے بھائی؟ یہ تو انہیں پتا لگے گا جن سے شادی ہوگی. نہیں نہیں نہیں, ہمیں بھی پتا. تم ایک مہینے میں تم کتنے پیسے خرچ کر رہے ہو؟ چلو یہ بتاؤ, تمہارا ایک مہینے کا خرچ کتنا ہے؟ تمہارا اکیلے کا کتنا خرچہ؟ کوئی نہ خرچہ نہیں, چار ڈنگ ڈونگ کھاتی ہیں, دو سپاریاں. لیکن لیکن یہ بات سنیں ایک سیکنڈ, کیا یہ ضروری نہیں کہ وہ لڑکا جس سے آپ کی شادی ہو وہ آپ سے لائل بھی ہو, آپ کے ماں باپ کی عزت کرے, آپ کی عزت کرے, ٹھیک ہے؟ یہ جو خرچے وغیرہ ہیں یہ بعد میں آتے ہیں, جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے عزت اور پیار اور لائلٹی. تو آپ کو چاہیے یہ سوچے, آپ اس کو نہ سکھاؤ کہ کیا چاہیے, اسے جو چاہیے نا اسے وہی چاہیے. یہ چیزیں تو ساتھ ساتھ چاہیے, یہ چیزیں تو ساتھ ساتھ چاہیے چاہیے نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دلہن ہی ہو گیا, موبائل کا پیکج ہو گیا یار, سب سارا ہی ہے. ارے سر تھینک یو سو مچ بھائی, مہربانی, شکریہ. فضا کا فضا آگے ہیں, لڈو کھانا ہی پڑے گا. آئی ڈونٹ لائک میٹھا ایٹ آل. اوہ ریلی؟ نہیں نہیں, میٹھے سے کہنا چاہ رہی تھی, ایم فار میٹھا, ایم فار میرج, شی ڈونٹ لائک میرج. گھبرا رہی ہیں, یہاں پہ دیکھو نا دو ہینڈسم لڑکے گھوم رہے ہیں اور کھاتے کچھ اثر ہی نہ ہو جائے. ہاں کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ کالے بہن اچھا یہ بہتر ہے, اگر یہ ہینڈسم ہے نا تو بتا. ایک بہن نہ کھائے گی تو بھی پچھتائے گی, کھائے گی تو بھی پچھتائے گی, کھا کے پچھتا لے.